हेलो, नमस्कार दोस्तों एंड सभी को गुड मॉर्निंग। तो आज मैं यहाँ पे ऑलरेडी एक स्लाइडिंग पहाड़ है, पहाड़ का आधा में उठ के बैठा हुआ हूँ। तो मैं दिखाने वाला हूँ आज यार। हम लोग सोचते हैं ना, जैसे कोई रास्ता देखता है कटिंग हो रहा है तो इसको पूरा ऊपर में टप में हम लोग सोचते जाने का टाइम में सोचते हैं ना यार, इतना ऊपर में हाइट में कैसे मशीन छोड़ गया। बल्कि तो इसको चढ़ने के लिए क्या होता है अभी मैं दिखाने वाला हूँ ये वीडियो में कैसे चढ़ता है बोल के, ये मैं दिखाने के लिए कोशिश करूँगा। ये वीडियो में आप लोग देखिए, लास्ट तक देखिए तो आप लोग भी समझ पाएंगे कि मतलब एक मशीन इतना टॉप में कैसे पहुंचता है और कैसे कटिंग होता है, कितना हार्डवर्क होता है यार, कितना मतलब मुश्किल होता है और रिक्स भरा तो होता है यार। क्या बोलो, आप लोग देख सकते हैं वीडियो में दिखा रहे हैं। मैं आगे में देखो, आगे अभी मशीन आ गया है यहाँ पे। तो इसको इधर से रास्ता बनाते हुए टॉप में जाएगा मेरा दोस्त। मैं वीडियो में दिखाने के लिए कोशिश करूँगा आप लोगों को। ये मेरा दोस्त है, अभी मतलब चालू करेगा, ये काम चालू करेंगे तो दिखाते हैं हम लोग। एक बार हाय बोल दो ब्रो। ठीक है, एक बार हाय बोल दे। तू तो सेलिब्रिटी है मेरे यार, सेलिब्रिटी ऑपरेटर है। तो चालू कर दिया भाई ने, दिखाऊंगा मैं ऊपर तब तक कैसे चढ़ता है, मैं वो चीज़ दिखाऊंगा आज हम लोग को वीडियो का माध्यम से।